नमस्कार दोस्तों, 9 मार्च 2022 शाम 7 बजे इंडिया में पंजाब हरियाणा बॉर्डर से एक ब्रह्मोस नाम की सुपरसोनिक मिसाइल लॉन्च की जाती है। ये करीब 2 मिनट तक इंडियन एयर स्पेस में रहती है। इसके बाद ये पाकिस्तान एयर स्पेस में एंटर कर जाती है। 4 मिनट तक पाकिस्तान एयर स्पेस में रहने के बाद 124 किलोमीटर ये मिसाइल अंदर घुस जाती है और मियां चन्हू में ये ड्रॉप हो जाती है। फॉर्चुनेटली यहाँ पर किसी की जान नहीं जाती है, लेकिन सिर्फ कुछ सिविल प्रॉपर्टी का डैमेज हो जाता है। इसके ठीक 2 दिन बाद इंडिया पाकिस्तान से हॉटलाइन पर कांटेक्ट करता है और पाकिस्तान को यह बताया जाता है कि ये एक मिस फायर था, यानी कि इंडिया का कोई ऐसा इंटेंस नहीं था कि वहां पर मिसाइल फायर करनी है, ये सिर्फ मिस फायर था। लेकिन कई सारे ऐसे रीजंस है जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि ये कोई मिस फायर नहीं था, ये इंटेंसली पाकिस्तान पर फायर किया गया था। तो क्या है ये रीजंस, हम इस वीडियो में आगे बात करने वाले हैं। Of an Indian projectile missile entering Pakistan territory. This happened on the 9th of Pakistan, a day after India admitted accidental firing of a missile that landed in Pakistan. The incident. India said the missile was fired due to a technical malfunction, a most rare case. इन रीजंस को समझने से पहले हमें सबसे पहले ब्रह्मोस मिसाइल की कुछ टेक्निकलिटी को समझना पड़ेगा। सबसे पहले ये मिसाइल एक क्रूज मिसाइल है, यानी कि एफएस लेवल से 4 मीटर ऊपर से 15 किलोमीटर ऊपर तक ये रेंज में ये उड़ सकती है। दूसरी बात ये मिसाइल कहीं से भी फायर की जा सकती है, यानी कि इस मिसाइल को एयरक्राफ्ट, शिप्स, सबमरीन और लैंड से भी फायर किया जा सकता है। और तीसरी बात ये कि ये मिसाइल एक सुपरसोनिक मिसाइल है, यानी कि ये मिसाइल एक आवाज की स्पीड से भी ज्यादा स्पीड में दौड़ती है। और ये मिसाइल 3 रेंज में अवेलेबल है, पहली 290, दूसरी 650 और तीसरी 800, यानी कि यह मिसाइल इतने किलोमीटर तक दूर जा सकती है। इस मिसाइल को 4 पार्ट में बनाया गया है। सबसे पहला पार्ट है ऑन बोर्ड रेडार, यानी कि ये पार्ट मिसाइल को अपने टारगेट तक पहुंचाने का काम करता है। और दूसरी बात यह कि ये ऑन बोर्ड नेविगेशन सिस्टम से यह मिसाइल अपना रास्ता तय कर सकती है। इसके बाद वाला पार्ट है वॉरहेड, यानी कि इसमें बारूद को भरा जाता है। अगर ये वॉरहेड मिसाइल में नहीं रहता तो मिसाइल कोई काम की नहीं रह जाती, क्योंकि जहां पर टारगेट पर पहुंच के ये मिसाइल फायर ही नहीं होगी। इसके बाद वाले जो 2 पार्ट है उसे कहते हैं इंजिन्स। पहला है लिक्विड फ्यूल इंजन और उसके बाद है सॉलिड फ्यूल इंजन। ये जो लिक्विड फ्यूल इंजन है ये रैमजेट इंजन है। अब आप ये सोचेंगे कि इसमें 2 इंजन क्यों लगाए गए हैं। तो जब ये मिसाइल फायर होती है इसके बाद इसका फ्लाई पीरियड पूरे 2 पार्ट में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले जब ये मिसाइल सरफेस लेवल से अपने एल्टीट्यूड तक पहुंचती है तो इसे सरफेस लेवल से एल्टीट्यूड तक पहुंचाने का काम इसका सॉलिड फ्यूल इंजन करता है। जब ये अपने एल्टीट्यूड तक पहुंच जाती है उसके बाद उसके टारगेट तक पहुंचाने का काम लिक्विड फ्यूल इंजन करता है। यानी कि जब मिसाइल हवा में होती है तब सॉलिड फ्यूल इंजन बंद हो जाता है और लिक्विड फ्यूल इंजन शुरू हो जाता है। ये लिक्विड फ्यूल इंजन रैमजेट इंजन है। ये रैमजेट इंजन इस मिसाइल को अपनी टॉप स्पीड तक पहुंचाने का काम करता है। अगर ये रैमजेट इंजन नहीं होता तो ये मिसाइल इतनी स्पीड से नहीं जा सकती। ये रैमजेट इंजन को चलने के लिए बहुत ज्यादा एयरफोर्स और लिक्विड फ्यूल की जरूरत होती है। जो मिसाइल में आगे वाला वॉरहेड का पार्ट होता है उसके साइड में से बहुत ज्यादा तेजी से एयरफोर्स मिसाइल के अंदर आता है। जब ये इंजन तक पहुंचता है तब इस हवा के साथ साथ लिक्विड फ्यूल को भी स्प्रे किया जाता है और ये हवा और लिक्विड फ्यूल और आगे जाते हैं तो इसमें स्पार्क लगाया जाता है। इस स्पार्क से मिसाइल के पीछे एक फ्लेम जनरेट होती है और इसी फ्लेम से ये मिसाइल चल सकती है। इस मिसाइल को चलाने के बाद जब तक ये अपने टारगेट तक नहीं पहुंच जाती तब तक इसे इस कंट्रोल रूम से ऑपरेट किया जाता है। इस मिसाइल में एक ऐसी भी सिस्टम होती है कि अगर मिसाइल अपने रास्ते से भटक जाए तो इसमें सेल्फ डिस्ट्रॉय सिस्टम होती है, यानी कि यह कहीं और ना गिर जाए, इसीलिए इसे हवा में ही डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। मिसाइल अपने आप को फोड़ देती है। जब ये मिसाइल फायर की जाती है तभी इसका डेस्टिनेशन यानी कि टारगेट सेट कर दिया जाता है। और अगर बीच में अगर टारगेट बदलना हो तो हम इस टारगेट को भी बदल सकते हैं। ऐसा फिक्स नहीं है कि पहले टारगेट सेट कर दिया तो ये वहीं जाकर गिरेगी। अगर ये हवा में होती है तब हमें इसका टारगेट बदलना हो तो हम इसका टारगेट के डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हैं। अब आपने गौर किया होगा तो आपको पता होगा कि इस मिसाइल में कुछ विंग्स भी लगाए गए हैं। तो इस विंग्स का क्या काम है? ये विंग्स मिसाइल को अपनी डायरेक्शन बदलने में मदद करते हैं। यानी कि जब मिसाइल चल रही होती है
तब उसकी डायरेक्शन बदलनी होती है तो इस विंग्स का उपयोग होता है। 1 मैक की स्पीड साउंड की स्पीड होती है और दूसरी तरफ इस मिसाइल की स्पीड 3.5 मैक है, यानी कि ये मिसाइल साउंड से 3.5 गुना ज्यादा तेज चलती है। यह मिसाइल करीबन 1 सेकंड में 1.2 किलोमीटर की स्पीड से चल सकती है, तो आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि यह मिसाइल कितनी फास्ट होगी। मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था कि यह मिसाइल जानबूझकर फायर करी गई हो ऐसा लगता है, तो इसके पीछे कोई 1 नहीं 2 नहीं पूरे 4 रीजंस हैं। तो ये चारों 4 रीजंस को हम 1 बाय 1 डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला रीजन ये है कि आपने नोटिस किया हो तो ये मिसाइल फायर हुई थी, उसके बाद इसने कर्व लिया था। ये कर्व मिसाइल अपने आप से नहीं ले सकती, और आपको पहले यह भी बताया था कि ये मिसाइल जब तक अपने टारगेट तक नहीं पहुंच जाती तब तक इसे कंट्रोल रूम से हैंडल किया जाता है। तो डायरेक्शन बताने का काम कंट्रोल रूम से ही किया गया लगता है। दूसरी बात ये कि ये मिसाइल में सेल्फ डिस्ट्रॉय सिस्टम भी होता है, तो जब ये मिसाइल मिस फायर हो गई थी तब पता था कि ये मिसाइल कहीं और जाकर गिरेगी, तो इसे हवा में ही सेल्फ डिस्ट्रॉय क्यों नहीं किया। तीसरा और मेन रीजन ये था कि उस समय इंटरनेशनल लेवल पर रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा था, और इसी की वजह से इनडायरेक्टली इंडिया पर भी ये प्रेशर था कि वो रशिया के खिलाफ बात करे। लेकिन रशिया और इंडिया के बहुत ही अच्छे रिलेशंस है, तो इंडिया उसके खिलाफ कैसे बात कर सकता है। और इस समय ये इंसिडेंट हो गया, तो इसकी वजह से अगर इंडिया अपने ही मैटर में उलझा हुआ रहता तो वो किसी और के मैटर में क्या बात करेगा। और चौथी बात ये कि इस मिसाइल की रेंज 290 किलोमीटर की थी, लेकिन ये मिसाइल अपनी रेंज से करीबन 40 किलोमीटर ज्यादा तक गई अंदर, यानी कि यह मिसाइल लगभग 330 किलोमीटर तक फायर हो गई। और लास्ट बात ये कि जो मियां चानू है वो कोई स्ट्रेटेजिक लोकेशन भी नहीं है और वहां पर कोई मिलिट्री बेस भी नहीं है, तो इसी की वजह से ये बवाल बहुत बड़ा ना हो जाए, इसीलिए मियां चानू को चुना गया था। ये इंसिडेंट्स की वजह से इंडिया को क्या फायदा हुआ। सबसे पहले बात करते हैं कि यह मिसाइल पूरी 3 रेंज में आती है। सबसे पहली 290 किलोमीटर, दूसरी 650 किलोमीटर और तीसरी 800 किलोमीटर। इंडिया ने इंटरनेशनल मार्केट में ये 290 किलोमीटर की मिसाइल को बेचने के लिए बताया है। तो सबसे पहले इस मिसाइल की डिमांड फिलीपींस ने की थी, लेकिन ये इंसिडेंट होने के बाद इस मिसाइल की डिमांड फिलीपींस के साथ वियतनाम, ताइवान और इंडोनेशिया जैसे देश भी इस ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदने की तैयारी दिखा रहे हैं, और इनफैक्ट फिलीपींस ने अपना ऑर्डर और बढ़ा दिया। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अब एक नए वीडियो में।